दोस्तों दिस इज माय फर्स्ट पीसी बिल्ड। कौन कौन से कंपोनेंट्स में मैंने लगवाए हैं, क्या स्पेक्स रखी गई है इस पीसी की, और इस पीसी की क्या कॉस्ट मुझे पड़ी है, कितने में ये पीसी मुझे पड़ा है, सारी डिटेल्स इस वीडियो में आपको मिल जाएगी। ये पीसी बनवाने से पहले दोस्तों मेरे पास था डेल का ये लैपटॉप कोर i5 है और इसकी बैटरी पिछले 2-3 साल से डेड हुई हुई है। इसकी बैटरी मैंने नई नहीं ली। बहुत जबरदस्त लैपटॉप है, इसने मेरा बहुत साथ दिया। तकरीबन पिछले 10 साल से ये मेरे साथ है लैपटॉप, और बहुत सारे चैनल, बहुत सारे वीडियोस इस लैपटॉप पर मैंने एडिट किए हैं। मेरा बहुत पुराना साथी है ये, लेकिन अब जाकर ये बूढ़ा हो चुका है, काफी ज्यादा स्लो हो चुका है। एक वीडियो रेंडर करने में ये 1.5-2 घंटे ले लेता है, जिसकी वजह से मैंने सोचा क्यों ना अपग्रेड किया जाए। सो फाइनली मैंने अपग्रेड कर लिया और ये मेरी लाइफ का फर्स्ट पीसी बिल्ड है दोस्तों। इससे पहले कभी भी मैंने लाइफ में पीसी नहीं लिया। एक लैपटॉप लिया था और उसको ही काफी टाइम से मैं यूज कर रहा हूं। तो अब मैं आपको दोस्तों स्पेसिफिकेशंस बताता हूं, क्या क्या कंपोनेंट्स मैंने इस पीसी बिल्ड में यूज किए हैं। उसके लिए मुझे फोन उठाना पड़ेगा क्योंकि मुझे जुबानी याद नहीं रहता है। सबसे पहले इस केस की अगर बात करें तो ये फर्स्ट प्लेयर का गेमिंग केस है, व्हाइट कलर का RGB गेमिंग केस, और ये मैंने ऑनलाइन मंगवाया था। जितने भी कंपोनेंट्स मैंने ऑनलाइन मंगवाए थे उनके लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इन केस अगर आप मंगवाना चाहें तो आप डिस्क्रिप्शन के लिंक्स फॉलो करके उन कंपोनेंट्स को मंगवा सकते हो। और एक चीज का और ध्यान रखना है आपने, ये जो प्राइसेस मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको, ये प्राइसेस मुझे उस टाइम पे मिली थी जब मैंने अपना पीसी बिल्ड कराया। तकरीबन इसको 15-20 दिन हो गया मैंने बिल्ड करवाए हुए। तो आपको पता है अजीब सी सूरत हाल है मार्केट की, प्राइसेस अप डाउन होती रहती हैं। तो जिस टाइम पे आप इसको देख रहे होगे, वीडियो को आप चेक कर रहे होगे, उस टाइम पे हो सकता है कुछ डिफरेंस हो प्राइसेस में, आपको थोड़ी ज्यादा या कम प्राइसेस मिले। तो ये चीज आपने ध्यान में रखनी है। तो ये व्हाइट कलर का फर्स्ट प्लेयर का RGB गेमिंग केस है जो मैंने ऑनलाइन मंगवाया था। मदरबोर्ड की बात करें तो गीगाबाइट का मैंने यहां पर मदरबोर्ड लगवाया है। 450 इसका मॉडल है और ये वाईफाई वाला मदरबोर्ड नहीं है। तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है, जब आप लेने जा रहे हो आपने उससे पूछ लेना, अगर आपको वाईफाई चलाना है तो वाईफाई वाला मॉडल लीजिएगा। मेरा जो ये मदरबोर्ड लगा हुआ है ये वाईफाई सपोर्टेड नहीं है, मैं मतलब केबल के जरिए इस पे इंटरनेट चलाता हूँ। प्रोसेसर की बात करें तो Ryzen 2600 मैंने यहाँ पर प्रोसेसर लगवाया है, और इसके साथ जो है कूलर नहीं आया था, स्टॉक कूलर नहीं था, तो मैंने आफ्टर मार्केट इसके अंदर थर्मल टेक का RGB कूलर बाद में इंस्टॉल करवाया है। उसके अलावा यहाँ पर दोस्तों फैंस आपने देखे होंगे, ऊपर 2 फैन लगे हुए हैं, 2 बैक साइड पे लगे हुए हैं RGB फैंस, थोड़ी शोशा बनाने के लिए बैक साइड पे जरा अच्छा लगता है बड़ा हुआ। तो इसलिए मैंने इसके अंदर 4 फैंस की पूरी एक किट जो है इंस्टॉल करवाई है। RGB किट है और इसके साथ ये रिमोट भी आता है। तो इसके अंदर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं, कलर चेंज कर सकते हैं आप, इसके अंदर मोड्स हैं डिफरेंट दिए हुए, वो चेंज कर सकते हैं। बहुत सारे मजे मजे के फीचर इसके अंदर अवेलेबल हैं, तो ये आप सारे काम यहाँ पर कर सकते हैं। 8GB DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज वाली रैम यहाँ पर लगी हुई है। XPG कंपनी है जिसकी ये रैम है, और ये भी RGB रैम है, मतलब इनके अंदर भी जरा कलर वलर और शशके वशके बत्तियां शतियां जलती हैं। स्टोरेज की यहाँ पर बात करें तो 256GB की NVMe यहाँ पर लगी हुई है, और 2TB की हार्ड डिस्क, हिटाची की आई थिंक हार्ड डिस्क है, 2TB की, वो मैंने यहाँ पर लगवाई हुई है। और यहां पर दोस्तों बात करें अगर पावर सप्लाई की तो 500 वॉट की थर्मल टेक की मैंने यहां पर न्यू सप्लाई इस पीसी बिल्ड में लगवाई है। लास्ट बट नॉट लीस्ट, इसमें जो ग्राफिक कार्ड मैं यूज कर रहा हूं दोस्तों एनवीडिया का आई थिंक 570 मॉडल है, 4GB वाला। बाकी इसका नाम पूरा जो है मैं यहां पर मेंशन कर दूंगा वीडियो में। और ये जो डिस्प्ले आप देख रहे हैं LCD, ये IPS डिस्प्ले है 1080 पिक्सल वाला, और इसका मॉडल है इलीट डिस्प्ले E231i। HP का आई थिंक ये डिस्प्ले है, और ये मुझे तकरीबन 10,000 में ये डिस्प्ले पड़ा है। बाकी माउस और कीबोर्ड जो है ये नॉर्मल वाले जो आम से मिल जाते हैं, 300-400 का माउस और तकरीबन 600-700 का जो कीबोर्ड मिलता है मार्केट में, वो यूज़ कर रहा हूँ फिलहाल के तौर पर। इनको भी बाद में मैं अपग्रेड करूँगा, अभी थोड़ा बजट का मसला बन गया था, तो इसलिए मैंने नॉर्मल वाले कीबोर्ड और माउस यहाँ पर रख लिए है। और अब से पहले जो मैं लैपटॉप पे यूज़ कर रहा था ना, फिल्मोरा यूज़ कर रहा था, उसके ऊपर कोई हैवी सॉफ्टवेयर चलते नहीं थे। अब मैं डाविंची से अपने नेक्स्ट वीडियोज़ जो हैं वो एडिट करना स्टार्ट करूँगा। तो दूसरा जो मेरा चैनल है उस पर मैं डाविंची के जो है ट्यूटोरियल भी डालूंगा, साथ साथ जो चीज़ें मैं सीखूंगा मैं चाहूंगा कि आप लोग भी सीखें। तो मेरा दूसरा चैनल भी है, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि प्राइसेस तो मैंने किसी चीज की बताई नहीं है वीडियो में, तो यहां पर मैं आपको शो करवा देता हूं सारे कंपोनेंट्स और उनकी प्राइसेस सामने लिखी हुई हैं। आप इस वीडियो को पॉज करके आराम से सुकून से बैठ के सारी प्राइसेस देख सकते हैं, और नीचे टोटल करके मैंने बजट भी यहां पर लिख दिया है, जो मुझे टोटल बजट इस पूरे पीसी बिल्ड का पड़ा है।
और खालिद भाई का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। खालिद भाई, खालिद टेक्निकल यूट्यूब चैनल से, उन्होंने मेरी बहुत ज्यादा हेल्प की है इस पीसी बिल्ड में, क्योंकि मुझे कुछ आता पता ही नहीं था, कुछ आइडिया नहीं था कौन सा ग्राफिक कार्ड लगता है, कौन सा प्रोसेसर लगता है, क्या सब चीजें होती है, मुझे कुछ पता नहीं था। खालिद भाई ने मेरी बहुत ज्यादा हेल्प की और मुझे एक बहुत ही बेहतरीन किस्म का पीसी बिल्ड बनवा के दिया। तो थैंक यू सो मच खालिद भाई। दोस्तों ये थी मेरी फर्स्ट पीसी बिल्ड की वीडियो। कैसी लगी आपको वीडियो और मेरा फर्स्ट पीसी बिल्ड आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। और ये जो बैकग्राउंड मैंने क्रिएट किया है इसके बारे में भी अपना सजेशन जरूर दीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।